अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मोहम्मद उस्मान बशीर और आप देख रहे हैं snoozer.com का यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए 85 के बजट गेमिंग पीसी बिल्ड लेके हैं Ryzen 5 प्रोसेसर के साथ। प्रोसेसर भी आपको आगे चल के बताता हूँ इसमें प्रोसेसर हमने कौन सा यूज़ किया और ग्राफिक कार्ड कौन सा यूज़ किया। और हाँ, आप लोगों ने इसका बेंचमार्क जरूर देखना है। हमने इसका बेंचमार्क भी किया इसी बिल्ड का। इसमें जो हमने कंपोनेंट यूज़ किए इन सब का हमने जो है वो गेमिंग में बेंचमार्क किया है, ग्राफिक कार्ड का और प्रोसेसर का। तो ये आपने लास्ट में देखना है जाके आगे वीडियो में। लेकिन इस वीडियो में आगे चलने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। तो चलते हैं जी आज की इस 85 के बजट गेमिंग पीसी बिल्ड की तरफ। इसमें कंपोनेंट आपको बताते चलें तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके प्रोसेसर की। जो इस बिल्ड के साथ हमने प्रोसेसर यूज़ किया है वो Ryzen 5 1600X यानी कि 1600X प्रोसेसर हमने इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ किया है। Ryzen 5 है, 1600X प्रोसेसर है, 6 कोर और 12 थ्रेड इसके जो है वो प्रोसेसर की स्पेसिफिकेशन है। ये प्रोसेसर हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है और इसी तरह इसके साथ हमने 8320 मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ किया है। 2 रैम स्लॉट वाला बिल्कुल न्यू बॉक्स पैक मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। इसी तरह इसके साथ हमने 16 GB रैम यूज़ की है, 8 GB की 2 स्टिक हमने इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ की हैं 2666 मेगाहर्ट्ज़ वाली। और इसी तरह इस बिल्ड के साथ हमने 256 GB की SSD हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ की है। किंगस्टन की बिल्कुल न्यू बॉक्स पैक SSD हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ की है। और HDD की बात करेंगे तो इस बिल्ड के साथ हमने जो HDD यूज़ की है वो हमने 1 TB की HDD इस बिल्ड के साथ यूज़ की है, 100% हेल्थ और 7200 RPM वाली। अब चलेंगे जी इसकी PSU की तरफ। इस बिल्ड के साथ जो हमने PSU यूज़ की है वो हमने 500 वाट की PSU इस बिल्ड के साथ यूज़ की है। और इसी तरह इसके साथ जो हमने केस यूज़ किया है इस बिल्ड के साथ जो 85K के अंदर है वो हमने बिल्कुल नॉर्मल केस इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। अगर आप गेमिंग केस लगवाना चाहते हैं तो गेमिंग केस के ऑप्शन भी हमारे पास अवेलेबल हैं। गेमिंग केस जो है अगर आप 15K वाला इसके साथ लगवा के इसको 100K तक भी इस बिल्ड को लेके जा सकते हैं। अब लास्ट पे बात करेंगे इसके ग्राफिक कार्ड की। जो इस बिल्ड के साथ हमने ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है वो हमने सफायर नाइट्रो में RX 580 8GB 256 बिट ग्राफिक कार्ड हमने जो है वो इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। ये सफायर नाइट्रो में बैक प्लेटेड ग्राफिक कार्ड हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। तो ये थी इसकी स्पेसिफिकेशन। अब इनकी प्राइस अपडेट भी आपको देता चलूँ तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके प्रोसेसर की। जो Ryzen 5 1600X प्रोसेसर हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है, 6 कोर 12 थ्रेड वाला। इसकी जो प्राइस हमने इस बिल्ड के साथ ऐड की है वो हमने जो है वो 14K यानी कि 14,000 रुपये में हमने इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ किया है। मार्केट प्राइस की बात करें तो यही प्रोसेसर आपको 16 से 17,000 रुपये में मिलेगा, लेकिन हमने 14,000 रुपये में इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ किया है। नेक्स्ट बात करेंगे इसके मदरबोर्ड की। जो इस बिल्ड के साथ हमने मदरबोर्ड यूज़ किया है A320 मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ किया है। 18K में 18,000 रुपये में हमने जो है वो मदरबोर्ड इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। इस तरह इसके साथ हमने स्टॉक कूलर यूज़ किया है, वो हमने 2K में इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ किया है। अभी हम रैम की बात करेंगे। जो इस बिल्ड के साथ हमने रैम यूज़ की है 2666 मेगाहर्ट्ज़ वाली, 8 GB की 2 स्टिक हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ की है। जो उसकी प्राइस हमने इस बिल्ड के साथ ऐड की है वो हमने जो है वो 9K यानी कि 9000 में इस बिल्ड के साथ जो है वो यूज़ की है। अब बात करेंगे इसकी SSD की। जो इस बिल्ड के साथ हमने 256 GB SSD बिल्कुल न्यू 1 ईयर वारंटी के साथ किंगस्टन की इस बिल्ड के साथ यूज़ की है। उसकी जो प्राइस हमने इस बिल्ड के साथ ऐड की है वो 5000 हमने इस बिल्ड के साथ ऐड की है। नेक्स्ट बात करेंगे इसकी 1 TB की HDD की, तो वो भी हमने 5000 में इस बिल्ड के साथ ऐड की है। और जो इसकी PSU है 500 वाट की PSU जो हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ की है तो वो भी हमने 5000 में इस बिल्ड के साथ ऐड की है। नेक्स्ट बात करेंगे इसके साथ जो हमने 85K के अंदर जो केस यूज़ किया वो बिल्कुल नॉर्मल ब्रांडेड केस यूज़ किया है। तो उसकी जो प्राइस हमने ऐड की है वो 2K हमने इस बिल्ड के साथ जो वो ऐड की है। अगर आप गेमिंग केस लगवाना चाहते हैं जैसे 15K वाला अगर आप गेमिंग केस लगवा लेते हैं जिसके फ्रंट पे 3 RGB फ़ैन है और एक उसकी बैक साइड पे RGB फ़ैन है, तो टोटल 4 RGB फ़ैन के साथ अगर आप गेमिंग केस भी लगवाना चाहते हैं इस केस के साथ तो आपकी यही वाली बिल्ड जो है वो 100K में चली जाएगी। वो 15K में केस लगेगा, लेकिन हमने नॉर्मल केस 2K वाला इस बिल्ड के साथ जो वो ऐड किया है। लास्ट पे बात करेंगे इसके ग्राफिक कार्ड की। जो इस बिल्ड के साथ हमने ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है वो सफायर नाइट्रो में RX 580 8GB 256 बिट ग्राफिक कार्ड हमने इस बिल्ड के साथ यूज़ किया है। ड्यूअल फैन में आउटपुट की बात करें तो इसमें 2 HDMI 2 TPU कनेक्टर और एक TVA लगता है।
तो इस ग्राफिक कार्ड की जो प्राइस हमने ऐड की है वो 25 के यानी कि 25,000 में इस बिल्ड के साथ जो है वो ऐड किया है। अगर आप मार्केट प्राइस चेक करें RX 580 8GB 256 बिट ग्राफिक कार्ड जो है सफायर नाइट्रो का, तो ये ग्राफिक कार्ड आपको जो है वो 28K तक मिलेगा। इस ग्राफिक कार्ड की अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास क्वांटिटी पड़ी है, ये तकरीबन हमारे पास जो इस वक्त अब स्टॉक में आ गए हैं, तो आज ही नया स्टॉक है। तो ये 100+ पीसेस जो है अल्हम्दुलिल्लाह ये वाले सिर्फ यही मॉडल हमारे पास जो है वो पड़ा हुआ है। अगर आप बाय करना चाहते हैं ये वाली बिल्ड, इसके अलावा कोई बिल्ड, तो उसके लिए हमारा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है नीचे, आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे जो है वो रब्ता कर सकते हैं। अगर आप हमारा स्टोर विजिट करना चाहते हैं तो उसका एड्रेस भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हुआ, आप हमारे स्टोर पे भी आके बाय कर सकते हैं। तो ये 85 के बजट गेमिंग पीसी बिल्ड है। इसकी वारंटी की बात करूंगा तो इसकी वारंटी जो है वो आपको 15 दिन की मिलेगी, जिसमें डेट और बन के अलावा तमाम आर्टिफैक्ट्स की वारंटी जो है वो आपको मिल रही है जी 15 दिन की। शिपिंग की बात करें तो शिपिंग ऑल ओवर पाकिस्तान में, पाकिस्तान की किसी भी कोने, किसी भी जगह, किसी भी सिटी में जो है वो आप इसकी शिपमेंट मंगवा सकते हैं। शिपिंग कॉस्ट आपने पे नहीं करनी, डिलीवरी हमारी तरफ से जो है वो आपको फ्री होगी। बाकी इसका बेंचमार्क का भी चल के आपको दिखाते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आपने इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, इसके नीचे कमेंट जरूर करना है और इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है। और फिर मुझे इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कॉन्टेंट के साथ। अल्लाह हाफिज़। My whip! Only inches! All right, dog. Bitch ass bullshit. Schönes. Vorrücken und angreifen. Ziel bewegt sich noch. Der macht keinen Mucks mehr. Der ist gesetzt. Raketenwerfer! 9 Uhr!
So schnell es geht! Nur noch eine Sekunde!